ये भैया फार्म का मेन गेट है। ये फार्म के बाहर की लोकेशन है। और अंदर ये लेबर रूम है, जो लेबर के लिए बनाया गया है। मीटर, ये लेबर रूम है भैया। काफ़ी बड़ा, सारा कुछ ठीक ठाक लेबर रूम है ये। और ये यूनिट है। समर वगैरह सारा कुछ है इसके अंदर। समर वगैरह सारा कुछ है जी। ये फार्म के यूनिट का बाहर का व्यू है। ये अंदर माल है। ड्राई फीड पे टोटल फार्म है जी। ये अंदर माल है जी। एक ही बैठा है। टोटल ड्राई फीड पे फार्म है। ये माल और ये सारा कुछ 20 कमरे हैं। ये भी फीड खा रहे हैं बच्चे। टोटल फार्म ड्राई फीड का है। ये खाकर लेटे हुए हैं सारे, एकदम बढ़िया जानवर है। ये भी लेटे हुए हैं सभी। इधर ये भी खाकर लेटे हुए हैं ड्राई फीड। ये रैंप है यहाँ।